क्या आपको भी खर्राटों की या स्नोरिंग की समस्या है? हमारे नाक से लेकर श्वास की नली में अगर कहीं भी ऑब्स्ट्रक्शन हो, जगह कम हो, तो खर्राटों की समस्या हो सकती है। खर्राटों का प्रमुख कारण होता है वजन का बढ़ना, मोटापा होना। वजन के बढ़ने से हमारे गले में अंदर की तरफ सांस की नली के चारों तरफ टिश्यू बढ़ने से जगह कम हो जाती है और टंग में वाइब्रेशन होने से खर्राटे ज़्यादा आते हैं। इसके अलावा और भी कारण हो सकते हैं खर्राटों के आने के, जैसे टॉन्सिल्स का बढ़ा होना, एडिनोइड्स का बढ़ना, या नाक में किसी प्रकार का ऑब्स्ट्रक्शन हो सांस लेने में, जैसे नाक के अंदर की हड्डी का टेढ़ा होना, पॉलिप्स होना, नाक के अंदर के ट्यूबुलेंस में हाइपरट्रॉफी होना, या किसी और प्रकार का मांस होना। इन सभी कारणों से खर्राटे की समस्या हो सकती है। अपनी खर्राटे की समस्या के निदान के लिए अपने ईएनटी सर्जन से मिलें और उचित सलाह लें।